एक हरे भरे मैदान में एक मजबूत बैल ब्रूनो और एक चतुर कुत्ता मैक्स रहते थे। वे सबसे अच्छे दोस्त थे। ब्रूनो घास खा रहा था, जबकि मैक्स पक्षियों पर भौंक रहा था। उनकी दोस्ती की खुशी स्पष्ट थी। हर शाम वे एक बड़े बलूत के पेड़ के नीचे बैठे सूरज की किरणों का आनंद लेते थे। लेकिन एक दिन आकाश बदल गया। अंधेरे बादल आए और हवा चलने लगी। मैक्स ने कहा, यह बारिश नहीं है, यह एक तूफान है। ब्रूनो ने कहा, यह एक बड़ा तूफान है, हमें तुरंत आश्रय ढूंढना होगा। मैक्स ने देखा कि गोट फार है और तूफान तेजी से आ रहा है। मेरे पीछे आओ, मैक्स ने कहा और जंगल की ओर दौड़ा। ब्रूनो ने संकोच किया, लेकिन उसने मैक्स पर भरोसा किया। वे दौड़ पड़े। मैक्स पेड़ों के बीच से कूद रहा था और ब्रूनो उसे बचाता रहा। आखिरकार उन्होंने एक छोटी गुफा पाई। वे अंदर छिप गए। तूफान बाहर गरज रहा था। वे एक साथ थे और सुरक्षित थे। ब्रूनो ने कहा, धन्यवाद छोटे दोस्त, तुमने मेरी जान बचाई। मैक्स ने कहा, तुमने भी मेरी रक्षा की। हम एक साथ मजबूती से खड़े रहे। सुबह हो गई। तूफान खत्म हो गया था और सब कुछ ताजा दिखाई दे रहा था। ब्रूनो और मैक्स बाहर आए, गंदे लेकिन सुरक्षित। कुइयां चमचमा रही थी, एक नई शुरुआत का प्रतीक। बस उसी दिन से वे मैदान के किंवदंती बन गए। बैल ने तूफान की ताकत और कुत्ते ने हीरो का दिल प्रदर्शित किया। यहाँ उनकी कहानी खत्म होती है। दोस्ती से बड़ी कोई ताकत नहीं।